क्या तुमने कभी सोचा किसी को उबासी करते हुए देखते ही तुम्हें भी उबासी आ जाती है? बड़ी अजीब चीज है ना, पर ऐसा क्यों होता है? देखो, जब हमारी नींद पूरी नहीं होती, जब हम थक जाते हैं बहुत सारा काम कर करके तब ऐसा होता है। लेकिन भाई, मुझे तो बिना कुछ काम किए बैठे बैठे उबासी आती रहती है। ओके, तो हमें उबासी इसलिए आती है ताकि हम अपना दिमाग को ठंडा कर सकें। पहले लोग सोचते थे उबासी करने से ऑक्सीजन बढ़ता है, पर ऐसा नहीं है। ये एक्चुअली ब्रेन के टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। जैसे कंप्यूटर गर्म हो जाता है, स्लो हो जाता है, वैसे ही हमारा दिमाग भी थक जाता है और गर्म होकर हैंग होने लग जाता है। तो जब हम उबासी लेते हैं, जिससे ठंडा ब्लड हमारे दिमाग में जाता है और हमारा दिमाग भी ठंडा हो जाता है, फिर अच्छे से काम करने लग जाता है। और ये तब भी होता है जब तुम्हारे पास बैठकर कोई उबासी कर रहा हो और तुम भी करने लग जाते हो, और तुम्हें देख के कोई और करने लग जाता है ना? कमाल की चीज। और अगर ये वीडियो देखते हुए तुम्हें भी उबासी आई हो तो कमेंट में बताओ।